हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है ये FZ यामाहा वर्जन 2.0। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, जैसे हम चैन घुमाते हैं तो उसमें से बहुत गंदी ये आवाज़ आ रही है। तो इसका रीज़न क्या है, हमने कस्टमर को बताया है। इन्होंने लोकल गराई डलवा रखी है, ये देख सकते हो आप। ये देखो कितनी पले है इसके अंदर, ये इसने पूरे दांते ही काट दिए इसके। ठीक है, जैसे हम इसको चलाते तब आवाज़ नहीं आती, जैसे ब्रेक मारते तभी आवाज़ आती है। तो भाई कभी भी ऐसा जुगाड़ मत कराया करो। आपकी पूरी मेन शाफ्ट होती है, मेन शाफ्ट अगर कट गई ना आपकी, तो समझ लिया आपको पूरा इंजन खोलना पड़ जाएगा बिना किसी रीज़न के, एक चैन की गरार की वजह से। तो कभी भी डलवाना है आपको जेन्युइन चैन से डलवाए, और एक कंप्लीट कभी भी जुगाड़ वाला काम ना करे भाई, क्योंकि आपका ही नुकसान होएगा इसमें। ठीक है, कस्टमर तो मैकेनिक तो कर देगा आपकी दिक्कत दूर, पर कुछ टाइम बाद ये प्रॉब्लम बन जाएगी आपकी। ये देख सकते हो आप, ये देखो कितनी प्रॉब्लम है इसके अंदर, कितनी प्ले है। तो इसने मेरे हिसाब से सॉफ्ट के दांते काट दिए होंगे, चेक कर लेते हैं हम।